يا خادم العطر شرف حفلنا يا خادم العطر كل نفس مني صار يشرفني كل نفس مني صار يشرفني من صدرتي على يمدح طه ولا وانت يلتسمع للأجر تجمع بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم آل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبه نستعين وصلى الله على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام مومنین کرام سلام عرض کرنے کے بعد آج ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں اور جو زیارت آپ کے سامنے موجود ہے بی بی پاک دامن کے نام سے مشہور پاکستان کے شہر لاہور میں صوبہ پنجاب میں موجود ہے اور اس بی بی کا تاریخی حوالے سے پس منظر کیا ہے روایات میں ان کا ذکر کہاں کس انداز اور کس اعتبار سے کیا گیا ہے کیا آیا واقعاً یہ بی بی کربلا سے منسلک ہیں کیا آیا یہ بی بی امام حسین علیہ السلام سے تعلق رشتہ داری یا خاندانی حسب و نسب کے اعتبار سے کتنا قوی ہے یا جو ہمارے ذاکرین جس اعتبار سے اس کو بی بی کا تعارف کراتے ہیں کیا آیا وہ درست ہے یا نہیں ان تمام سوالات کے جوابات ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے اور منابع و ماخذ اور حوالہ جات آپ کی خدمت میں حاضر کریں گے اور جتنی بھی بی بی کے حوالے سے کتب لکھی گئی ہیں منابع اور ماخذ ہیں ان کتابوں کا حوالہ اور تمام تر حقیقت سے آگاہی آپ تک پہنچائی جائے گی کہ دینی فقہی شرعی اور تاریخی کتب میں ان بی بی کا تعارف کیسے کرایا گیا ہے اور آپ ساتھ میں زیارت بی بی پاک دامن لاہور صوبہ پنجاب میں موجود اس بی بی کی زیارت اور اس حرم میں موجود تمام ہستیوں کا تعارف بھی اور ان کے والد بزرگوار کا تعارف اور اس بی بی کی تاریخی پس منظر میں کیا حقیقت ہے اس کو بھی بیان کریں گے تو آئیے چلتے ہیں ہم بی بی کی تاریخ کی طرف بی بی پاک دامن مزار کی حقیقت اور مختصر تاریخ لاہور میں بی بی پاک دامن کا مزار خواتین سادات سے منسوب ہے کہا جاتا ہے کہ یہ مزار حضرت عباس ابن علی کی حقیقی بہن سیدہ رقیہ بنت علی کا ہے جو واقعہ کربلا کے بعد جناب سیدہ شہربانو کے ہمراہ پہلے ایران اور وہاں سے ہندوستان تشریف لائیں اگر اس بات کو درست مان لیا جائے تو سادات کی ہندوستان آمد 61 ہجری سے شروع ہوتی ہے تاہم ہمیں اس روایت کے مصدقہ ہونے میں تامل ہے بی بی پاک دامن کا تفصیلی ذکر کنہیا لال نے تاریخ لاہور میں کیا ہے اور ان بی بیوں کے نام حاج ہور نور گوہر اور شہناز بتاتے ہیں جنہیں ان کی پاک بازی کی وجہ سے مشترکہ طور پر پاک دامن کہا جاتا ہے ان میں بی بی حاج کا اصل نام رقیہ بتایا گیا ہے تاہم کنہیا لال نے ان انکشافات کا کوئی حوالہ نہیں دیا ہے رتن ناتھ اور سرشار نے بی بی رقیہ کو سید احمد توختہ کی صاحبزادی بتایا ہے سید احمد توختہ جو عابد زاہد ولی اللہ توختہ کے نام سے مشہور ہوئے 12 صدی عیسوی میں لاہور مقیم ہوئے
इनका ज़िक्र कन्हैया लाल की तारीख में मिलता है। तोख्ता की कब्र हवेली ग़ुलाम मुहियुद्दीन शाह पीरजादा महल्ला चहल बीबियाँ अंदरून अकबरी दरवाज़ा के अहाता में मौजूद थी। अब यह हवेली गिराई जा चुकी है। ताहम इस गली के नुकड़ पर एक मकान की दीवार के साथ तोख्ता की कब्र अभी भी मौजूद है। कहा जाता है कि दाता साहब सैयद तोख्ता बीबी पाक दामन की कब्र पर फातिहा पढ़ने जाया करते थे। ताहम दाता साहब की मुस्तनद सवाने और उनकी किताब कशफुल माजूब में ऐसा कोई तذکرہ नहीं मिलता। लाहौर में सैयद अहमद तोख्ता की कब्र और बाहर दरवाज़े पर तख्ती पर लिखा हुआ है कि ये बीबी पाक दामन के वालिद बुजुर्गवार हैं। इनके मुजावर के मुताबिक यहाँ एक संदूक मिला था जिसमें से ये पत्थर मिला जो कि उस वक्त दरवाज़े पर नस्ब किया गया है जिस पर लिखा है कि ये बीबी पाक दामन के वालिद बुजुर्गवार हैं जिनका नाम सैयद हसनी अलहलबी है। फिर कैसे पता चलेगा कि यह मज़ार किस बीबी का है? लाहौर में बीबी पाक दामन ये दरबार किन बीबियों का है? तारीख क्या कहती है? ये जगह लाहौर की ज़ियारत गाहों और मुकद्दस मकामात में से एक है जिसकी तारीख सदियों पर मुश्तमिल है। इस ज़ियारत गाह के बारे में कई रिवायात मिलती हैं जिनमें से किसी की सनद भी ज़्यादा मोतबर नहीं है। जैसे कि छठी सदी में एक जाहिद और इबादत गुजार सैयद जिसका नाम सैयद अहमद तोख्ता किरमान से लाहौर आया और आकर यहाँ आबाद हो गया जो 602 में चल बसा और लाहौर में चहल बीबियाँ के महल्ला में दफन हुआ। आज भी इसका मज़ार वहाँ मौजूद है। इनकी औलाद में 6 बेटियां हैं जिनके नाम बीबी हाज, रुकैया, बीबी ताज, बीबी नूर, बीबी हूर, बीबी गौहर और बीबी शहनाज हैं और जिन्होंने अपने वालिद की वफ़ात के बाद लाहौर शहर छोड़ दिया और इस जगह आबाद हो गई जो आज पाक दामन बीबियाँ के नाम से मशहूर है। ज़ाहरी तौर पर वो 615 तक ज़िंदा रहीं क्योंकि जलालुद्दीन ख्वारज़्म शाह के हिंद की तरफ भागने की हिकायत में इन बीबियों का ज़िक्र भी आया है। यहाँ 2 सहन मौजूद हैं इनमें से एक में बीबी हाज रुकैया, बीबी ताज और बीबी नूर के मज़ार हैं जबकि दूसरे में बीबी हूर, बीबी गौहर और बीबी शहनाज दफन हैं। इसी तरह पहले सहन में बीबी ताज के मज़ार की दीवार के साथ ही सैयद जलालुद्दीन हैदर बिन सफीयुद्दीन बुखारी मुतवफ़ा 1016 का मज़ार भी है जिसका गुंबद ईंटों से बना हुआ है जो मीरान मोहम्मद शाह मौदरिया बुखारी मुतवफ़ा 1013 में ज़िक्र किया गया है उनका भाई था। लोग इस मज़ार को हजरत बीबियाँ के उस्ताद का मज़ार कहते हैं। हवाला मनाबे मौजूद है आपके सामने। मकामी रिवायात की रूह से भी ये 6 ख़वातीन अकील बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं जो सानहे करबला के बाद लाहौर आबाद हुईं। आखिरी रिवायत के बारे में कहना चाहिए कि तारीख़ की मोतबर किताबों में अहले बैत अलैहिस्सलाम के सवानहे उमरी में इन बीबियों का कोई ज़िक्र नहीं मिलता और मज़कूरा तमाम नाम भी जिन में से अक्सर बेशतर फ़ारसी के अल्फाज हैं किसी तरह भी अकील अपने अबी तालिब की बेटियां नहीं हो सकती हैं। रिवायात में से बाज़ में ये ज़िक्र भी मिलता है कि बीबी हाज अली अलैहिस्सलाम की बेटी
और मुस्लिम इब्ने अकील की बीवी थी, जबकि बाकी औरतें अकील की बेटियां और मुस्लिम की बहनें थीं, जिनके साथ 704 हाफिज़ीन कुरान भी थे। ये लोग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ करबला तक आए थे, लेकिन नवी मुहर्रम को खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हुक्म की तामील में हिंदुस्तान का सफ़र किया। लाहौर में उन्होंने मुख्तलिफ करामात दिखाईं, जिन्हें देखकर इस इलाके के बहुत से लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। इन पाकीज़ा औरतों को इल्म दानिश पर भी ख़ास महारत हासिल थी, और औलिया अल्लाह और हाफिज़ीने कुरान जिनमें अबुलफ़त्ह, अबुलफ़ज़्ल, अबुलमकारम और अब्दुल्लाह बाबा खाकी। कुछ लोग कहते हैं कि बाबा खाकी का असल नाम मोहम्मद जमाल था, और वो लोग जो अपना शजर नसब इस तक पहुंचाते हैं इस ज़्यारतगाह के मुजाविर और रखवाले हैं, और मुख्तलिफ अदवार के बादशाहों ने इसके अखराजात के लिए ज़मीनें वक्फ कर रखी हैं। गुलबदन बेगम की तहरीर के मुताबिक 10वीं सदी में हुमायूं कुछ अरसे तक इस मज़ार के करीब वाक़े ख्वाजा गाजी बेग के बाग में ठहरे थे। बहरहाल आखिर में हम अपने नतीजे और माखुज़ को बयान करेंगे, और कता नज़र इसके कि हमने किसी भी इख्तलाफी चीज़ को ज़िक्र नहीं किया है। तारीखी पस मंज़र में जो तहकीक की गई और जो भी मकामी रिवायात या तारीखी पस मंज़र में और जो मशहूर व मारूफ़ चीज़ें थीं और जिनको किताबों के हवाले से ज़िक्र किया गया, और जहाँ पर भी इस बीबी पाक का ज़िक्र मौजूद है उन मनाबे को बयान किया जा रहा है। जो भी माखूज़ मतन बयान किया गया है इन किताबों को आपके सामने पेश किया जा रहा है। मज़ीद जस्तजू और तहकीक का दरवाज़ा खुला है, जिसमें हर बंदा खुद इसकी तहकीक भी कर सकता है। इन बीबियों की ज़िंदगी के बारे में कुछ किताबें तहरीर की गई हैं, जिनमें से बाज़ ये हैं जो के नाम और पेज सफ़ा के मुताबिक मौजूद है। अब यहाँ हम अपने नाज़रीन और मोमिनीन को मतवज्जे करना चाहते हैं कि जहाँ पर जो भी मकामात मुकद्दसात हैं उनको तारीख़ी एतबार से और हकीकी पहलू से ज़रूर देखना चाहिए, ना कि सुनी सुनाई बातों पर या उन लोगों से कि जो सिर्फ़ सुनी सुनाई बातों पर इक्तफा करके मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ डायरेक्ट बग़ैर किसी तारीखी तहकीक के नस्बत देना मुनासिब समझते हैं। ये बात दुरुस्त ना ही शरई हवाले से है और ना ही तारीखी एतबार से। ये बीबी जिनका मज़ार मौजूद है पाक दामन के नाम से मशहूर हैं, और तारीख़ी एतबार से एक बहुत ही मुत्तकी और परहेजगार सज्जाती हैं, जिनका हम पीछे काफ़ी तफसील के साथ तारुफ़ बयान कर चुके हैं, और जितने भी मनाबे और माखूज़ हैं वो आपके सामने मौजूद हैं। मज़ीद आप तहकीक करके आप इसका ख़ुद मुतालिया फरमा सकते हैं। इन्हीं अल्फाज के साथ आप लोगों से इजाज़त चाहते हैं। इंशाअल्लाह एक नए मौजू के साथ रोज़ाना देखते रहिए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।
Thank you.